इस बीच लगातार आपको जानकारी दे रहे थे कि राज ठाकरे के बाद बाला साहब ठाकरे ने भी अमिताभ बच्चन और उनके मुंबईकर होने पर सवालिया निशान लगाया। निशाना उन पर साधा। अमिताभ बच्चन अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं इस पर। कौन सी जगह मुंबई में है जहाँ पर आपको लगता है हॉर्न का इस्तेमाल ज्यादा होता है? अब ये तो मुझे नहीं मालूम है जहाँ ज़्यादा ट्रैफिक होता है, लेकिन कुछ ऐसे स्थान कुछ ऐसे स्थान हैं जहाँ पर हॉर्न नहीं बजाना चाहिए। अस्पताल जैसे है या स्कूल्स वगैरह के सामने, क्योंकि वो डिस्टर्ब होते हैं, कोर्ट्स के सामने, तो इनका ही अगर हम लोग पालन कर लें तो बहुत अच्छा रहेगा। क्या है मैडम? कोई सवाल और? कोई और सवाल? नो हॉकिंग से रिलेटेड सवाल पूछे। बस यही कहूँगा कि ट्रैफिक के जितने भी नियम हैं उनका पालन करें। 7 अप्रैल को नो हॉर्न डे है, कृपया करके उस दिन आप हॉर्न ना बजाएं और देखिए कितनी शांति और कितनी सुकून मिलेगा आपको। जी, नो हॉकिंग प्लीज। एक फॉलो ट्रैफिक रूल जैसी कैंपेन चल रही है और शायद अमिताभ बच्चन यहाँ पर पहुंचे हैं। उम्मीद की जा रही है कि इस पूरे विवाद पर अपनी प्रतिक्रिया वो आज देंगे। खैर उस पर नजर रहेगी, लेकिन बात खेल की एक बार फिर